अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह आप सब खैरियत से होंगे। आज बना रहे हैं हम चिकन के कोफ्ते। ये 200 ग्राम हमने चिकन लिया है, 1 कटोरी बेसन है और ये पेस्ट बनाएंगे प्याज, लहसुन, अदरक और गरम मसाले। और ये प्याज और हरी मिर्च जो ली है हमने, वो चिकन को अभी पीसेंगे, फिर उसमें मिलाएंगे। आइए देखते हैं। ये देखिए हमने चिकन पीस लिया है। अब जो प्याज और मिर्च रखी है कटी हुई, इसको डालेंगे। और जो बेसन लिया है जो, इसको भूनेंगे। ये देखिए इसमें बेसन डाल देंगे और बेसन को मध्य आंच पे भूनेंगे। ये देखिए बेसन हमारा कितने अच्छे से भून गया है। ये भी इसी में मिलाएंगे। देखिए इसमें नमक भी मिलाएंगे। ये हमारा पेस्ट बनके तैयार है। और ये मसाले लिए हैं, 1 चम्मच धनिया है, 1 चम्मच मिर्च है, आधी चम्मच हल्दी पाउडर है। ये देखिए 2 बड़ी चम्मच तेल डालेंगे। ये देखिए तेल गरम हो गया है। अब इसमें मसाला भूनेंगे। ये हमारा चिकन का पेस्ट बन के सब तैयार है। इसमें सब मसाले मिला दिए थे, प्याज, मिर्ची और बेसन भुना हुआ। ये मसाले लिए हैं, ये भी इसी में डालेंगे। ये मसाला भुन रहा है, इसमें नमक डालेंगे। ये देखिए ये कोफ्ते बना के रख रहे हैं अभी। ये देखिए हमारे कोफ्ते बनके बिल्कुल तैयार हैं। और अभी मसाला भुना नहीं है, मसाले में पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद इसी में कोफ्ते ऐसे लगा देंगे। ये देखिए मसाले में डालने से कम इनको 10 मिनट तक बिल्कुल भी टच नहीं करेंगे। 10 मिनट के बाद बहुत ही सॉफ्ट हो जाएंगे और जो हमने चिकन लिया है वो अच्छे से इसमें गल जाएगा। ये देखिए ढक के रख दिया है हमने। अब इसको मध्य आंच पे 10 मिनट के लिए रखेंगे। इसके बाद देखते हैं क्या है हमारे कोफ्तों का हाल। ये देखिए कितने अच्छे से कोफ्ते सिक गए हैं मसाले में ही, और मसाला भी तैयार हो गया है। अभी इसको और भूनेंगे। ये देखिए बिल्कुल एकदम सादा तरीके से बनाए हैं हमने कोफ्ते, इनमें कुछ भी नहीं डाला है। अब इनकी अच्छे से भुंजाई करेंगे। ये देखो ये देखिए कितने अच्छे से मसाला भुन गया है और हमारे कोफ्ते भी बहुत ही, देखिए टूट भी नहीं रहे हैं। मतलब इतने से समझ में आ रहा है बहुत अच्छी तरह से भुन चुके हैं। अब आप जैसी भी ग्रेवी करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। ये देखिए हम ज़्यादा ग्रेवी नहीं करेंगे। अब इसको भी 5 मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे, फिर देखते हैं।
ये देखिए कितने अच्छे से खौल आ रही है इसमें। ये देखिए बहुत अच्छे से हमारी ग्रेवी पक गई है। अभी हम इसको 2 मिनट और पकाएंगे। ये देखिए कोफ्ते बनके बिल्कुल तैयार हैं। आज की रेसिपी हमारी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।